हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। मैं आपका दोस्त संजय कर रहा हूँ आपके लिए अनबॉक्सिंग। ये एक्चुअली एक साउंड बार की अनबॉक्सिंग है जो कि गिफ्टेड साउंड बार है और मुझे नहीं पता ये कौन सी कंपनी का है। ये एक्चुअली कूपन के अंदर आया है। एक कूपन मिलता है महाराजा वाइट लाइन की, जो आप JMG खरीदते हो, JMG परचेज करते हो। JMG मैं आपको दिखाता हूँ कौन सा है। ये वाला मॉडल होगा, ये ओडासियो प्लस मॉडल करके है महाराजा वाइट लाइन का ये। तो इसके अंदर एक कूपन मिलता है जिसमें आप जो है रिडीम करते हो तो आपको साउंड बार, जूसर मिक्सर ग्राइंडर, मिक्सर ग्राइंडर, मतलब ढेर सारे गिफ्ट हैम्पर हैं जो कि मिलते हैं। तो हमने रिडीम करा तो हमें ये साउंड बार आया है, ये गिफ्टेड है। तो इसको हम देखते हैं कि इसके अंदर कौन सा साउंड बार है, क्या क्वालिटी और क्या साउंड है। तो करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। तो आप जैसा कि देख पा रहे हैं, ये साउंड बार है वर्टिकल ब्लूटूथ। कौन सी कंपनी का है ये कायोस करके है, ये कायोस करके है। ये देखो गिफ्टेड साउंड बार है, वो क्या क्वालिटी रहेगा क्या नहीं रहेगा तो पता नहीं। अच्छा चलाएंगे तो पता चलेगा। बाकी ये छोटा सा साउंड बार है, पोर्टेबल, बैटरी मच इसका देखते हैं, स्पेसिफिकेशन देखते हैं। ये इसके अंदर इसका चार्जिंग का मिला हुआ है। उसके अंदर जो चार्जिंग जैक है वो अपर V8 का है, नॉर्मल। USB पोर्ट दिया हुआ है चार्जिंग का, आपका 5 वाट का दिया हुआ है, ऑक्स केबल का दिया सपोर्ट और मेमोरी कार्ड का सपोर्ट है। यहाँ आप देखेंगे आपको वॉल्यूम का, पावर ऑफ का और म्यूट वगैरह का सारा ऑप्शन दिया हुआ है। ये दोनों आपके जो ग्लू के दिए हैं जो चिपक जाते हैं। तो स्पेसिफिकेशन मैं आपको बता देता हूँ। ये ट्रेवल स्पीकर है, यू डिस्क इनपुट आप इसके अंदर कर सकते हो, वो जो कि मैंने आपको बताया है। बिल्ट इन बैटरी है, ये स्टीरियो इफेक्ट वगैरह सारा कुछ इसके अंदर अवेलेबल है। और ये जो मॉडल है, अगर आप इसको ऑनलाइन देखना चाहें तो आप देख भी सकते हो। मॉडल है TG113 वर्टिकल ब्लूटूथ साउंड बार स्पीकर, कायरोस करके है। और प्राइसिंग का इस पर नहीं मेंशन है नहीं। तो ये मतलब सिंपल सा गिफ्टिंग का हुआ है। तो वीडियो अच्छी लगे तो आपको बताइए, सब्सक्राइब करना है, कमेंट करना है और प्राइस ज़रूर पूछ लीजिएगा किसी भी प्रोडक्ट का आपको पूछना होगा। वी प्रोवाइड एवरीथिंग इन गैजेट। प्राइस पूछना हो, कुछ कंफर्मेशन लेना हो, क्या सही है क्या गलत है, कौन सा ले कौन सा ना ले, अगर कुछ भी आपको कंफर्म करना हो आप बेझिझक पूछ सकते हो। हम आपको विदिन 5 मिनट के अंदर आपको रिप्लाई देंगे। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत धन्यवाद।